दिस इज स्लाइटली यूज मशीन। इसके अंदर से कंडीशन देख सकते हैं, बहुत आउट क्लास है। लाइट भी ऑन कर दी है। बहुत ज़बरदस्त साफ़ सुथरी सी मशीन है, जेन्युइन अपने ही पैरों पे खड़ी हुई मशीन। इसका सिलेंडर बड़ा ज़बरदस्त है, देख सकते हैं आप सिलेंडर। बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं है, चीज़ें सब जेन्युइन कंडीशन में है। बहुत ज़बरदस्त मशीन है जनाब, ये बहुत कम यूज़ हुई हुई है, देख सकते हैं आप। प्यारी सी मशीन है, साफ़ सुथरी सी। प्यारी मीन्स साफ़ सुथरी। एक ये है, एक जिमाइली है, लाचिम्बाली है, एक मारेली। अच्छा जी, ये हो गए ये सिंगल